क्या हम एयर ड्राई क्ले से स्लाइम बना सकते हैं? यस, हम बना सकते हैं। तो इसके लिए हमें 2 बॉल्स चाहिए और डालनी है, और इसके अंदर वाटर थोड़ा ज़्यादा डाल लेते हैं, तो ये हमें बहुत अच्छी स्लाइम चाहिए। अगर आपके पास शेविंग फोम है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं है तो आप 2 चीज़ें कर सकते हो। आप ले सकते हो मॉइस्चराइज़र एंड फोम हैंड वॉश, वो भी शेविंग क्रीम जैसे ही होते हैं। मॉइस्चराइज़र बटर स्लाइम बना देगा, और शेविंग फोम एकदम मस्त वो बना देगा क्लाउड स्लाइम। इसके बाद हम लेते हैं मॉइस्चराइज़र, निकल ही नहीं रही है जी, सारी भरी पड़ी है। सारी यहाँ ले आएगी रसोई में। अरे अब चुप रहो। तो हमने मॉइस्चराइज़र डाल दिया है, हम लास्ट में भी और डालेंगे। अब इसको हम अच्छे से वो करूँगी, मैं इसको करके मिलती हूँ आपको। ये बहुत ज़्यादा स्टिकी है, तो मैंने इसके अंदर क्रीम डाली और इसको अभी हिलाती जा रही हूँ, हिलाती जा रही हूँ, हिलाती जा रही हूँ। ये देखो बहुत स्टिकी है अब ये, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा ही पानी डाल दिया यार इसमें शायद से। बट ये स्लाइम तो रेडी हो चुकी है, ये देखो परफेक्ट बटर स्लाइम। इसको ऐसे ऐसे करना है जिससे कि थोड़ा अच्छे से बन जाए। बन चुकी है परफेक्ट बटर स्लाइम।